गाइज आपण माने जहाँ देखते बुलाबुली कर बड़ साइड गोटे हेलो गाइज वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो भाई मैंने बहुत दिन पर ब्लॉग आरंभ कर देह ठीक भल नहीं 2 दिन है ज्वर फर हो पूरा हिंची नहीं गल जहाँ फेस जानी पार्थ छाड़ तो पाखापाखि बहुत दिन है मोटो ब्लॉग करना तो ये मूड टी खराब चलती कौन कह चलो आज तो शनिवार है सो काली की गोटे मोटो ब्लॉग करिया कि देखिए आज इवनिंग रे टाइम मिले राइड करिया चलो गाड़ी फाड़ी गुड़ा टी देखी नवा है चलो बाकी हंटर को स्टार्ट है चाबिटा तो ये रहा हंटर चाबी धुआ धुई पॉलिश करी जहाँ दुर्गा पूजा दिन राइड कराइला आउ कराई तो चलो तब कॉल स्टार्ट करदे लॉन्ग टाइम है बैटेरीटा बस चलो ये हूँ मो रूम जहाँ जिनस पड़े इे सियाड़े पड़ी छाड़ सजा कुछ टाइम नहीं तो ये आम नुआ घर रिसेंटली तो काम भी चलती है अधा काम ही रही बाकी प्लास्टर फ्लास्टर हम गोटे खतरनाक वाला रूम है बाकी पुराना घर चलो देखा आज तो ये रहा हमार डिस्कवर ओ सेट ये पुराना घर छाड़ से रहा आम पल्सर आठी अच्छे आम हंटर है तो हंटर को बढ़िया आराम से पूरा रखाई तो देख पूरा पुलिस पुलिस मारिक मुझे रखी है चलिए समय मिलनी बाकी या एवरेज टे बहुत कम एवं टे चलो कॉल स्टार्ट करिया भाई देख तो खतरनाक वाला तो बाकी सब रही पानी पाइप फाइप रही है मुझे ग्यारेज करी बोली प्लान कर तो ये बाइक मोर रे सजाड़ा सजुड़ी करद तो चलो स्टार्ट टे मतलब 2 नंबर अच्छे बस न्यूट्रल तो बाकी देखी पाच तो गोटे सेल्फ ही स्टार्ट होगला है फ्यूल भी टे कम अच्छे भाई एत लाउड साउंड कर मुंड खराब हो जाऊँ देख चलो सीट फिट टे धूली बाकी सब ठीक अच्छे पूरा कादुओ गोटे जगार भी पाइबनी है भाई पूरा मेंटेन करिया रखाई बाकी मो पल्सर टे कादु फादु हो एनीवे छाड़ सो गाइस आउ मन रहीगलानी कंट्रोल सो एबे मुझे राइडर भाई सो आई एम रेडी भाई हंटर को नहीं बहुत दिन मैंने हंटर राइड चलो तो लेट्स सी सो गाइस हम एबे घर को बेसी भारी रास्ता पूरा फील नहीं कि जाऊँ रॉयल एनफील्ड ना स्पीड ओनली गोटे स्पीड चलती 40 तो 40 की स्पीड चलती माने पूरा फील नहीं कि जाऊँ जे गोटे रॉयल एनफील्ड चलाऊँ सही फील्ड नहीं जाऊँ आउ बाकी स्पीड चले यार मोर अभ्यास नहीं भयंकर बाकी ये जो बाइकटा चल कि मत मजा लगुच रॉयल एनफील्ड आप पावर पूरा पूरा कस अच्छी भाई कौन कहबी ऑफरोडिंग रास्ता आस कैमेरा ऑफ करुँच बिकज गोप्रो नुहे बाकी गाइस व्यूटा देख कस है
बात तो सही है। पूरा ग्रीन ही ग्रीन भाई ये कौन था पूरा अल्टीमेट मैन आउ चली मात्र धीरे धीरे आम 20 स्पीड चलती बट व्यूटा देखा चाहे भाई ये रोड मैन चलो ये छिड़ा कर साइड फोटो दीटा नहीं जा या जस्ट एबे रास्ता रे जाउतली बट एठिका किछि व्यू देखिकी मते आ मन कहला जे छिड़ा आई जिवा चेक दिस आउट गाइस व्यू हला मजा लागुनी रोड साइड बिल धान चाष हो धान भी है आउ बोधे काली पूजा परे ये हो तार कटाकटी सर आउ ब्यूटी कस लगुच मो ये ग्रीन एंड व्हाइट ब्लैक ब्लू रो कॉम्बिनेशन टा पूरा कस लगुच चलो आम ये खरा अलरेडी छिड़ा है गरम भी अल्टीमेट लगे आ भाई मैंने सीरियसली कहूँ भयंकर ज्वर काली मत होता तो मेडिसिन खाई एबे टिके 100% रु 60% भल आउ 40% अच्छी फिर भी मत एक्चुअली मु इे सियाड़े बुलिया छुआटा है जेहेतु मो सांग साथी छाड़ देजी एबे घरटार एका ही बोरिंग नाइला तो से मु हंटर को लेकिन बाहरी आईली आउ सीता घरे अच्छी आ भाई मैंने देख तो पूरा नीट एंड क्लीन अल्टीमेट तो चलो जी आग को बढ़िया एठी देख से कला देखा सियाड़ को वर्षा होपटे देख पूरा नीट पूरा सुखिला अच्छी माने एपटे वर्षा है यू स्टार्ट सियाड़ को वर्षा भाई कौन कहबी माने देख सुखिला सेपटे कादुओ है तो गाइज मु किछि बाट आसिक बढ़िया बण रास्ता रे पहुंच जाए पूरा नौका रास्ता देखा पूरा अल्टीमेट देखा रास्ता रे चलती बढ़िया रोड साइड काम चलती बोले रास्ता टे उसार हम रोड तो गाइस फाइनली आम बुलाबुली करके रेस्टोरेंट छिड़ा गुरुजी स्वीट्स बड़ साइड जाए फेमस ना ना मोर किसी खाइबार ना एगुड़ा मो दुश्मन मो देहर जाए मु कंपनी दे पारि तो गाइस जब वीडियो भल लगे तो चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन को जवान भूलिए नेक्स्ट वीडियो